टाउस न्यू मैक्सिको का एक शहर। गाइस, इस शहर की सबसे चौंकाने वाली बात यह है कि इस शहर में साल 1990 से आज तक वहां के रहने वाले लोगों को बीच बीच में अजीब सी हमिंग साउंड सुनाई देती है, जिसे सुनते ही लोगों के अंदर गुस्सा, तनाव, डर और कई नकारात्मक भावनाएं पैदा हो जाती हैं। वो आवाज कुछ इस प्रकार है। साइंटिस्ट ने भी इसके सोर्स को ढूंढने की पूरी कोशिश की, पर वो नाकामयाब रहे। हो सकता है कि ये एक प्राकृतिक घटना हो जो हमसे छुपी रह गई है।